और अब अगली खबर। कल 27 दिसंबर की शाम SC/ST डेलीगेशन की स्पेशल ट्रेन गुवाहाटी से वापस लौट रही थी। गौरतलब है कि गुवाहाटी में आयोजित ऑल इंडिया SC/ST एसोसिएशन की केंद्रीय कार्यकारिणी की बैठक में भाग लेकर ये डेलीगेशन वापस लौट रहा था, लेकिन कटिहार में इस डेलीगेशन की ट्रेन को 2 घंटे से भी अधिक समय के लिए रोक लिया गया। इस बात को लेकर ट्रेन में सवार सभी डेलीगेट आक्रोशित हो गए और उन्होंने कटिहार स्टेशन मास्टर का घेराव कर लिया। इन डेलीगेट्स का कहना था कि स्टेशन मास्टर ने बिना किसी सूचना के ही इन ट्रेन को 2 घंटे तक कटिहार में रोक लिया था। आक्रोशित डेलीगेट्स ने स्टेशन मास्टर के विरुद्ध जमकर नारेबाजी भी की। बाद में रेल प्रशासन व RPF के अधिकारियों के द्वारा उन्हें किसी तरह समझा बुझा कर हटाया गया। थोड़ी देर बाद उनकी ट्रेन को रवाना कर दिया गया।